हम स्कूल रेडिनेंस में पक्षियों और जानवरों की आवाजें बोलेंगे। सब बच्चे बोलेंगे, ठीक है। ए सामने देखो, ए सामने देखो, ठीक है। कुत्ता कैसे बोलता है? बिल्ली कैसे बोलती है? बकरी कैसे बोलती है? अच्छा, मुर्गा कैसे बोलता है? कबूतर कैसे बोलता है? कैसे बोलता है? कौवा कैसे बोलता है? और चील कैसे बोलती है? वो कोयल कैसे बोलती है? कोयल कैसे बोलती है? कू। कैसे बोलती है कोयल? ओके, बाय करो।